हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू वन न्यू ब्लॉग। और दोस्तों, मैं चाय के साथ सुबह की ब्लॉग की शुरुआत कर रहा हूँ क्योंकि ठंड चालू हो गई है। ठंडी ठंडी यहाँ पे धूप भी है थोड़ी सी, तो चाय पीने में अच्छा मतलब मुझे लग रहा है। चाय बना ली मैंने, अभी चाय पीता हूँ मैं। और हमारा युवान की रोज छुट्टी, पृथ्वी की रोज छुट्टी चल रही है, स्कूल जाने का नाम नहीं है। और आज हमारी स्कॉर्पियो देखो कितनी गंदी हो गई बेचारी, उसको भी साफ़ सुथरी वॉश करवाना पड़ेगी। और ठेलों पे देखो यहाँ कितनी है सब्जी बिकनी है। ढेर सारी सब्जी बिकनी है ठेले के ऊपर। तो दोस्तों, अभी टी पीता हूँ ठंड में सुबह सुबह गरम गरम अदरक वाली। हे गाइस, तो अभी मैं खाना खा रहा हूँ और टाइम हो गया है 1:48। मैं 1:48 बोल रहा हूँ, सॉरी। और अभी खाना खाने हमारे यहाँ खाने में आज है मूली की सब्ज़ी और मूंग की दाल और चपाती। और तो हमारे युवान और सॉरी पृथ्वी को क्या करना है, इधर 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 यहाँ पर आओ। टीवी का रिचार्ज, तो टीवी का रिचार्ज ऑन करो। टीवी का रिचार्ज करवाना है। कितने का पैसे? तो हमारे टीवी का रिचार्ज जरूर करवाना है। हमारे टीवी का DTH का रिचार्ज ख़त्म हो गया क्योंकि हमारे यहाँ वीडियोकॉन की DTH लगी हुई है। तो उस पर हम रिचार्ज करते हैं 500 रुपये का एक, मतलब वो चलती है 100 महीने के करीब। कितने बजे के? 100 महीने चलती है 500 रुपये में। तब इसको तो जाकर रिचार्ज, पहले खाना खाता हूँ फिर जाकर रिचार्ज कराने जाएंगे हम। ठीक है गाइस, तो अभी हम जा रहे हैं, खाना मैंने खा लिया, टीवी का रिचार्ज कराने। चल जल्दी, स्वेटर उल्टा पहन रहा। सीधा खाना खा। तो जाते हैं टीवी का रिचार्ज करवाते हैं। चाबी तो मैं ही भूल गया गाड़ी की रख के। तो टीवी का रिचार्ज कराते हैं। क्या हुआ? हाँ, टीवी का रिचार्ज करा के मैं आया जरा। चल जल्दी। ठीक है, तभी रिचार्ज हो गया है हमारा DTH का और मैं घर आ गया हूँ। और मैंने मेरे वॉकमैन के लिए ये ERD का ऑक्स केबल लिए। मेरे इसमें जो हेडफोन है इसमें रेड कलर, इसमें चलाने के लिए, क्योंकि इसकी चार्जिंग बहुत कम चलती है। और अभी टीवी ऑन करता हूँ मैं, देखते हैं। रिचार्ज तो हो गया। टीवी ऑन हो गया हमारा। तो अभी देखते हैं, रिचार्ज हो गया हमारा। ये गाइस देखो, अभी टीवी रिचार्ज हो गया। तो हमारा पृथ्वी खूब टीवी देख रहा है खाना खाते, और हमारा युवान भी यहाँ खाना खाने बैठ रहा है। और ये क्या? ये अभी नया लाए ना अपन खरीद के, इसके वॉकमैन के लिए। हाँ, इसलिए टीवी खूब रिचार्ज, टीवी रिचार्ज करो, टीवी रिचार्ज करो। हेलमेट भी लगाना है। हेलमेट थोड़ी है ये तो वो है सर में अपन गाने सुनते हैं उसको, वो है हेडफोन है ऐसा। इसलिए टीवी टूपू को रिचार्ज टीवी का करवा रहा था। देखो टीवी रिचार्ज हो गया दोस्तों। कैसे हमारे यहाँ टूपू और पृथ्वी खाना खाने लग गए। हाँ, और साथ में पिक्चर देख रहे हैं, गीता गोविंदा।
अरे तो कल का है वो तो। ला के देना। हाँ ठीक है, चलिए भी ले आएंगे। ये गाइस, तो अभी मैं ना, आपको अंधेरा एकदम दिख रहा होगा, अभी मैं मेरी गाड़ी में गया था लाइट सेट करवाने, अभी करा के तो ले आया हूँ। बाकी मेरे ड्राइवर को समझ में नहीं आया, इसलिए फिर वापस गया। अभी इसमें हेडलाइट नहीं डाल दी मैंने, अभी देखते हैं क्या होता है। रात में टेस्टिंग तो कर ली मैंने, सब ठीक ही लग रहा है मेरे को तो। हे गाइस, तो अभी मैं खाना खाने बैठ गया हूँ और टाइम हो गया है 7:50। और तो यहाँ पे टुप्पू मस्ती भी कर रहा है और ओगी काकरोच भी देख रहा है, भाग रहा, देखो उधर का उधर ही है। और आज हमारे खाने में है गिलकी की सब्ज़ी और सूबी की मूली की सब्ज़ी और चिप्स है आलू की और चपाती है। दोस्तों आप भी खाना खाइए। ठीक तो है। और आज हमारे बच्चे को कोई इंजेक्शन भी हमने लगवाया सर्दी का, क्योंकि उसका बुखार ही नहीं जा रहा, रोज़ शाम होती है उसका बुखार आ जाता है। तो उसको आज डॉक्टर पास भी दिखाया, एक इंजेक्शन लगवाया और गोली दवाई इसके लिए लेके आए हैं। अब इसका न्यू ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया। अब उससे नहीं हुआ तो फिर इसकी अब ब्लड की जाँच करवाएंगे हम। डॉक्टर ने बोल दिया कि ब्लड की जाँच करवाना पड़ेगा अगर इससे ठीक नहीं हुआ तो। हे गाइस, तो अभी मैं वीडियो की एंडिंग कर रहा हूँ 9:48 पर, क्योंकि मैंने सब खाना वाना खा भी लिया, घूम भी आया दोस्तों के साथ, बाहर भी चाय पीने जाता हूँ, चाय पी के भी आ गया हूँ। और तो अभी बस घर पर जस्ट आया हूँ, अभी टीवी ऑन किया है मैंने। और तो बस अभी घर पे वीडियो स्टार्ट किया, वीडियो की एंडिंग भी कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये छोटे छोटे से मैं व्लॉग बना रहा हूँ, आप वीडियो को एंड तक वॉच करा करो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करा करो, और चैनल पे नए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूरी है। ओके बाय।